हेलो फ्रेंड, वेलकम्स यू ऑन माय यूट्यूब चैनल लर्न्स वे। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम यूपी ट्रिपल एससी के अंतर्गत मुख्य सेविका पद एग्जामिनेशन के लिए डिसीज रोग टॉपिक को लर्न करेंगे। दोस्तों, जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हैं, जो डिसीज में टॉपिक है फीवर, बुखार, डिप्थीरिया, पर्टूसिस, इसको काली खांसी भी बोलते हैं। दोस्तों, ये तीनों डिसीज को बहुत ही अच्छी तरह से लर्न करेंगे। दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब माय चैनल और साथ में बेल आइकन को भी अवश्य दबा दें, जिससे आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिलती रहे। दोस्तों, इससे पहले हमने और भी वीडियो अपलोड किया हुआ है इस एग्ज़ाम से रिलेटेड, तो आप मेरे यूट्यूब चैनल के प्लेलिस्ट में जाके वहाँ पे यूपी ट्रिपल एससी मुख्य सेविका लेक्चर्स से एक फोल्डर है, उसमें आप जाके वहाँ से देख सकते हैं। दोस्तों, आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। डिसीज। फ्रेंड्स, डिसीज क्या होता है, आइए इसको देखते हैं। रोग अर्थात अस्वस्थ होना, यह चिकित्सा विज्ञान का मूलभूत संकल्पना है। प्रायः शरीर के पूर्ण रूपेण कार्य करने में किसी प्रकार की कमी होना ही रोग कहलाता है। जिस व्यक्ति को रोग होता है उसे हम रोगी कहते हैं। हिंदी में रोग को बीमारी, रुग्णता, व्याधि और विकार भी कहते हैं। रोगों के कारण, दोस्तों, बहुत सारे रोग होते हैं, तो मेन कारण इसका क्या हो सकता है वो हमने यहाँ पे आपको दिखाने की कोशिश किया हुआ है। आइए देखते हैं। रोग उत्पन्न करने वाले कारकों को रोगजनक, जो कारक है उसको हम रोगजनक बोलते हैं, इंग्लिश में पैथोजन बोलते हैं। तो रोगजनक पैथोजन कहते हैं, जैसे जीवाणु को बैक्टीरिया बोलते हैं, विषाणु, वायरस, प्रोटोजोआ, कवक इत्यादि। कुछ रोग आनुवंशिक कारणों से भी उत्पन्न होते हैं। तो दोस्तों, ये रोगों के कारण है। रोगों कारक निम्नलिखित है, आइए उसको भी देखते हैं क्या क्या कारक हो सकता है। पहला है जैविक कारक। जैविक कारक में फ्रेंड्स आ जाएंगे विषाणु, जीवाणु, कवक, माइकोप्लाज्म, प्रोटोजोआ, हेलमिंथेज तथा अन्य जीव। ये सभी जो बीमारी होगी इन सब से, उसको हम क्या बोलेंगे, रोग का क्या कारण है, जैविक कारण की वजह से हमें रोग हुआ है। अगला देखते हैं। सेकेंड है पौष्टिक तत्वों की कमी। दोस्तों, हमने इसके पहले पौष्टिक तत्व पढ़ा था। ये हमारे बॉडी को अगर प्रॉपर वे में नहीं मिलते हैं तो इसके कारण से भी हमें बीमारियां हो जाती हैं। तो जो पौष्टिक तत्वों की कमी है, प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट्स, वसा, खनिज लवण एवं विटामिनों की कमी से भी हमें रोग होने के चांसेस होते हैं। तो इस रोग को बोलते हैं, हमें जो रोग हुआ है वह पौष्टिक तत्वों की कमी से हुआ है। अगला कारक है भौतिक कारक। भौतिक कारक में दोस्तों आप देख सकते हैं, सर्दी आ सकता है, गर्मी आ सकता है, आर्द्रता, दबाव, विद्युत आघात, इलेक्ट्रिसिटी से जब हमें शॉक लगता है उसको विद्युत आघात बोलते हैं, विकिरण जो सनलाइट से जो आ रहे हैं, रेज, ध्वनि आदि। अगर इन सब से हमें रोग का कारक होता है तो उसको हम बोलते हैं कारक क्या है आपका, भौतिक कारक है। नेक्स्ट है यांत्रिक कारक। दोस्तों, यांत्रिक कारक से भी हमें रोग होता है, जैसे निरंतर अधिक समय तक घर्षण, चोट लगना, अस्थि टूटना, मोच आना। दोस्तों, इन सब को हम बोलते हैं यांत्रिक कारण। आइए अगला देखते हैं रासायनिक कारक। फ्रेंड्स, रासायनिक कारक में यूरिया तथा यूरिक अम्ल, रासायनिक प्रदूषक जैसे पारा के कारण जो रोग होता है, सीसा या लेड के कारण जो रोग होता है, ओजोन, कैडमियम, निकिल, कोबाल्ट, आर्सेनिक, इन सब के कारण भी इंसानों को रोग पकड़ता है। तो इसको हम बोलते हैं रासायनिक कारक। पदार्थों की अधिकता। दोस्तों, ये भी एक बहुत कॉमन कारण है जिससे कई बार आदमी बीमार पड़ जाता है।
जैसे हम लोग को खाने पे कंट्रोल नहीं होता है, तो इसका पहला हो जाएगा अधिक भोजन खाने से, हार्मोन के अधिक स्रावण से, प्रदूषकों की अधिकता से रोग उत्पन्न होते हैं। तो इसको हम बोलते हैं पदार्थों की अधिकता। तो दोस्तों आपने देखा कि यहाँ पे रोगों के क्या कारण थे, वो सब हमने बहुत आसानी से पढ़ा और समझा। अब आइए चलते हैं हम मेन टॉपिक पे जो हमको स्टडी करना है। इन टॉपिक से पहले ये भी जानना हम लोग के लिए बहुत ही ज़रूरी था। तो दोस्तों जो पहला टॉपिक है फीवर, फीवर को हिंदी में हम बुखार बोलते हैं। तो दोस्तों आइए देखते हैं बुखार के कारण क्या क्या है। बुखार तब होता है जब आपके मस्तिष्क का एक हिस्सा, जो मस्तिष्क का हिस्सा होता है उसको हम बोलते हैं हाइपोथैलेमस, जिसे आपके शरीर को थर्मोस्टेट भी कहा जाता है। आपके शरीर के सामान्य तापमान के निर्धारित बिंदु को ऊपर ले जाता है। जो ये हाइपोथैलेमस है, यह हमारे शरीर का जो एक निश्चित बिंदु होता है, इसको ये ऊपर ले जाता है। जब ऐसा होता है तब हमें आपको ठंड महसूस हो सकती है और ज़्यादा कपड़े पहन लेते हैं या कंबल में लिपट जाते हैं, या आपको कंपकपी भी हो सकती है। में ज़्यादा गर्मी उत्पन्न होती है, परिणाम स्वरूप शरीर का तापमान बढ़ जाता है, तभी हमें क्या होता है, बुखार होता है। कारण है जब बैक्टीरिया, वायरस, कवक और अन्य प्रकार के रोगाणु जैसे कई सूक्ष्म जीव मानव शरीर में प्रवेश करते हैं। अगला कारक हो सकता है एक संक्रमण जैसे फ्लू, चिकन पॉक्स या निमोनिया। कुछ दवाइयों का भी साइड इफेक्ट होता है। सूरज की रोशनी में ज़्यादा दिन चलने से भी बुखार आ सकता है। सिलिकोसिस, सिलिकोसिस फ्रेंड्स, यह एक फेफड़ों की एक बीमारी होती है इत्यादि। फ्रेंड नेक्स्ट है लक्षण। फ्रेंड्स बुखार के लक्षण हम सबको मालूम है, हम मैक्सिमम लोग इससे सफ़र भी किए होंगे। तो आइए देखते हैं बुखार अलग अलग उम्र में अलग अलग लक्षण दे सकता है। जैसे आप देख सकते हैं जो शिशु होते हैं, इसको इन्फेंट भी बोलते हैं, 3 महीने से 24 महीने तक। तापमान अगर बच्चे का 104.4 फ़ारेनहाइट से 104 फ़ारेनहाइट तक या ऊपर या आसपास है, तो उसको हम क्या बोलते हैं, तो बच्चे को बुखार आया है। और ये बच्चा इतना छोटा होता है कि वो बता नहीं सकता है, तो बच्चा चिड़चिड़ा या असहज महसूस करता है, या उसको सर्दी हो गया है या खांसी आ रही है या बार बार दस्त आ सकता है। तो दोस्तों ये शिशु में बुखार के लक्षण हैं। नेक्स्ट उम्र है बच्चे। दोस्तों बच्चे में क्या होती है, उल्टी, बेचैनी या चिड़चिड़ापन, सूचिहीन या खराब एकाग्रता, पिछले 3 दिनों से समान लक्षणों का अनुभव करना। अगर पिछले 3-4 दिनों से अगर ऐसी लक्षण बच्चे में है, तो दोस्तों हम ये अनुमान लगा सकते हैं कि उसको बुखार हो सकता है, या बच्चे का टेम्परेचर भी बढ़ा हुआ है, तो इससे भी हम आसानी से बता सकते हैं कि बच्चे को बुखार लगा हुआ है। वयस्कों, फ्रेंड्स वयस्कों का तापमान 103 से ऊपर या आसपास है, और सिर दर्द, अपेच, आक्षेप या दौरे, प्रकाश संवेदनशीलता, गर्दन में अकड़न, गर्दन जब आप अपना सिर आगे झुकाते हैं तब दर्द होता है, मानसिक भ्रम की स्थिति, उल्टी इत्यादि, यह वयस्कों में बुखार के लक्षण हैं। तो दोस्तों आपने देखा कि हमने सभी के लिए अलग अलग लक्षण पढ़ लिए। इसके अलावा और भी लक्षण हो सकते हैं, लेकिन जो हमें महत्वपूर्ण लगा उसको हमने यहाँ पे इंक्लूड किया हुआ है। आइए नेक्स्ट देखते हैं इलाज। दोस्तों बुखार होने का इलाज क्या है। तो दोस्तों इलाज तरल पदार्थों का इस टाइम पे हमें खूब सेवन करें। बुखार के दौरान शरीर के बढ़े हुए तापमान को कम करने के लिए अधिक पानी पीना जरूरी है। फ्रेंड्स नेक्स्ट आराम करें, गुनगुने पानी से नहाना चाहिए, हल्के कपड़े पहने। अगर बुखार ज़्यादा है तो उसको स्पंज करने की कोशिश करें। हल्का गर्म पानी से गरारे करें नमक डाल के। आपको डॉक्टर से परामर्श लेनी चाहिए।
आपकी स्थिति की गंभीरता का पता लगाने के लिए डॉक्टर आपके तापमान की जांच करते हैं। फिर वह इबुप्रोफेन, क्रोसिन, एस्पिरिन या एसिटामिनोफेन, जिसको हम लोग पैरासीटामोल के नाम से जानते हैं, और अन्य जैसी काउंटर दवाएं लिख सकते हैं। अपने आप एंटीबायोटिक दवाओं का सेवन न करें। तो दोस्तों, अगर ये आपको लक्षण दिखाई देता है बुखार का, तो आप इलाज के लिए आप ये नुस्खे अपना सकते हैं, या डॉक्टर से आपको संपर्क लेना चाहिए। बिना डॉक्टर के संपर्क से कोई भी हमें दवा नहीं लेनी चाहिए, नहीं तो हमारे लिए वो खतरनाक हो सकता है। तो दोस्तों, ये थे बुखार का कारण, लक्षण और इलाज। दोस्तों, आइए नेक्स्ट डिसीज पे चलते हैं। नेक्स्ट डिसीज है दोस्तों डिप्थीरिया। दोस्तों, कारण क्या है इसका? डिप्थीरिया होता है दोस्तों, ये कारी नए बैक्टीरिया के इन्फेक्शन से होता है। तो दोस्तों, ये इम्पॉर्टेंट है कि डिप्थीरिया किस बैक्टीरिया से होता है, या कारी ने बैक्टीरियम इसका नाम है, तो आप याद कर लेंगे। तो डिप्थीरिया का कारण क्या है? कानी बैक्टीरिया के इन्फेक्शन से होता है। इस बीमारी में बैक्टीरिया सबसे पहले गले को नुकसान पहुंचाता है। इसके इन्फेक्शन के असर से सांस नली में एक झिल्ली बन जाती है, जिसके कारण सांस लेने में समस्या होती है। इसके अलावा यह शरीर को कई तरह से नुकसान पहुंचाता है। दोस्तों, डिप्थीरिया के लक्षण क्या है? इसके मेन लक्षण है दोस्तों गले में सूजन, ठंड लगना और कमजोरी होना। अगले लक्षण है दोस्तों सांस लेने में कठिनाई, नाक बहना, बुखार, गले में खराश या फिर खांसी आना। इन्फेक्शन मरीज के मुंह, नाक और गले में रहता है और फैलता है। कई मामलों में यह एक इंसान से दूसरे इंसान को भी जाता है। तो हमें अगर किसी को बीमारी पता चलता है तो उससे थोड़ा सा दूरी बना के रहना चाहिए, बात करना चाहिए। इसके और लक्षण हो सकते हैं दिल की धड़कन तेज हो जाना, यहाँ जज छूट गया है तो आप तेज हो जाना पड़ सकते हैं। तो दोस्तों, ये थे कुछ इम्पोर्टेंट लक्षण। दोस्तों, आइए देखते हैं ये डिप्थीरिया। यहाँ पे देख सकते हैं, या मुंह के अंदर ये सफ़ेद सफ़ेद जो दिख रहा है, ये कार्निबैक्टीरियल के इन्फेक्शन से होता है और इसको हम डिप्थीरिया बोलते हैं। ये इसको और बड़ा करके दिखाया गया है। तो ये सब थे डिप्थीरिया के लक्षण। आइए दोस्तों, इलाज इसका देखते हैं। दोस्तों, इसका इलाज आपको डॉक्टर के संपर्क में परामर्श से लेना चाहिए। डिप्थीरिया जितनी जल्दी हो सके इलाज किया जाना चाहिए। पहला कदम आप क्या कर सकते हैं? एंटीटॉक्सिन इंजेक्शन का उपयोग करना, ये डॉक्टर कर सकता है, या एंटीटॉक्सिन डिप्थीरिया बैक्टीरिया द्वारा उत्पादित विषाक्त पदार्थों का सामना करने के लिए प्रयोग किया जाता है। संक्रमण से लड़ने के लिए डॉक्टर आपको पेनिसिलिन और एरिथ्रोमाइसिन जैसे एंटीबायोटिक्स भी निर्धारित कर सकते हैं। यदि किसी को डायरिया है तो संक्रमण स्वयं को अस्पताल में भर्ती करना महत्वपूर्ण है संक्रमण व्यक्ति को, ताकि संक्रमण अन्य लोगों को नहीं दिया जा सके। तो दोस्तों, ये थे डिप्थीरिया के इलाज। ये सभी इलाज हमें डॉक्टर के परामर्श से ही लेनी चाहिए। दोस्तों, इसका टेस्ट हो जाएगा। दोस्तों, डिप्थीरिया के परीक्षण के लिए स्वैब टेस्ट किया जाता है और अन्य प्रयोगशाला टेस्ट होते हैं। फ्रेंड, अगला है पर्टूसिस, या इसको हिंदी में काली खांसी भी बोलते हैं। दोस्तों, इसका कारण है, काली खांसी का कारण एक जीवाणु होता है, बैक्टीरिया होता है, जिसे बोर्डेटेला पर्टूसिस के नाम से जाना जाता है। तो दोस्तों, काली खांसी का जीवाणु का क्या नाम है? बोर्डेटेला पर्टूसिस। जीवाणु वायुमार्ग की सतह को संक्रमित करता है, मुख्य रूप से श्वास नली और उसके आगे विभाजित होकर बढ़ने वाले 2 वायु मार्गों को जो फेफड़ों तक जाते हैं, इन्हीं को यह वायरस टारगेट करता है, बोर्डेटेला पर्टूसिस। जब
बोर्डेटेला पर्टुसिस वायु मार्ग की सतह के संपर्क में आता है तो यह गिनती में बढ़ता है और इससे गाढ़ा म्यूकस या बलगम जमा हो जाता है। इसी म्यूकस या बलगम को शरीर से बाहर निकालने के लिए तीव्र गति से खांसी के दौरे होते हैं। यह जीवाणु वायु मार्ग में सूजन पैदा कर देता है जिससे वह संकीर्ण हो जाता है, जिसके कारण सांस लेने में दिक्कत होती है और खांसी के दौरे के बार बार सांस लेते समय हुफ की आवाज़ आती है। दोस्तों, ये थे काली खांसी के कारण। आइए हम देखते हैं इसके लक्षण क्या हैं। लक्षण: काली खांसी के लक्षण तुरंत नज़र नहीं आते हैं। लक्षण नज़र आने में कम से कम 7 से 10 दिन लगते हैं या अधिक भी हो सकते हैं। हालांकि काली खांसी के लक्षण मामूली जैसे जुकाम की तरह दिखते हैं। अगला है, इसके बाद आमतौर पर एक विशेष प्रकार की हू या हुफिंग की आवाज़ होती है। इसी वजह से इस स्थिति को हुफिंग कफ या कुकुर खांसी का नाम मिला है। तो दोस्तों, ये काली खांसी को हुफिंग कफ या कुकुर खांसी के नाम से भी जानते हैं। इसके अन्य लक्षण है नाक बहना, रनिंग नोज, बुखार। काली खांसी में खांसी के बाद उल्टी होना भी शामिल है। दोस्तों, यह खांसी लगभग 3 महीने तक रहती है, इसीलिए इसका दूसरा नाम 100 दिन की खांसी भी है। तो दोस्तों, आपने देखा ये काली खांसी के महत्वपूर्ण लक्षण जो हमें लगा, इसको हमने यहाँ पे सम्मिलित किया हुआ है। आइए देखते हैं दोस्तों, ये जो इमेज आप देख रहे हैं तो इसमें जो काली खांसी के बैक्टीरिया हैं ये आप देख सकते हैं। मेन जो श्वास नली है इसी को ये लोग जाम कर दिए हैं, जिससे हमें सांस लेने में तकलीफ होती है। तो आइए इसके उपाय देखते हैं या इलाज देखते हैं। दोस्तों, हमें कभी भी किसी भी बीमारी का इलाज बिना डॉक्टर के संपर्क से नहीं लेना चाहिए। इस बीमारी के इलाज के लिए एंटीबायोटिक्स का प्रयोग किया जाता है जो इसके दौरे की भयानकता को कम कर देता है। यदि रोग की पहचान प्रारंभिक अवस्था में हो जाए तो एंटीबायोटिक्स का प्रयोग काफ़ी लाभदायक सिद्ध होता है। दोस्तों, डॉक्टर आपको एरिथ्रोमाइसिन या एम्पिसिलिन का प्रयोग 7 से 10 दिनों तक करने के लिए दिया जा सकता है। आजकल क्लोरमेम्फेनिकोल का व्यवहार अत्यधिक किया जाता है क्योंकि यह दवा अधिक सस्ती है। जो ये दोनों दवाएं चाहिए दोस्तों, सस्ती है। घबराहट दूर करने के लिए भी इनकी गोलियां दी जा सकती हैं। श्वसन नलियों की सिकुड़न को कम करने के लिए ब्रोकोडायटेलर दिया जाता है। कफ सिरप भी कफ को निकालने के लिए दिया जाता है। तो दोस्तों, ये सब इलाज आप खुद ना करें, हमेशा डॉक्टर के संपर्क से ही इसका इलाज करें। दोस्तों, आज था ये टॉपिक के लेक्चर्स जिसमें हमने बुखार, डिप्थीरिया और काली खांसी को स्टडी किया। हमें विश्वास है कि आप मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब अवश्य कर दिए होंगे और साथ में दोस्तों आप अपने फ्रेंड्स को भी ये वीडियो अवश्य फॉरवर्ड कर दीजिए जो इस एग्ज़ाम का प्रिपरेशन कर रहे हैं। और दोस्तों, वीडियो जब भी देखें आप प्लेलिस्ट के थ्रू जाके देखें क्योंकि इसमें बहुत सारी वीडियो अपलोड होती रहती हैं जो उसका सीक्वेंस नहीं होता है। तो चलिए, थैंक यू फॉर वॉचिंग। मिलते हैं अगले वीडियो में।